हैं और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे। कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़े बयां। और 27 दिसंबर 1997 उर्दू के अजीमुल मर्तबत शायर असदुल्ला खान गालिब का 200 साला यौम पैदाइश है। इस तारीखी दिन के हवाले से पाकिस्तान टेलीविज़न कॉरपोरेशन ने एक खसूसी महफिल शेर व सुखन का एहतमाम किया है, जिसमें मुल्क के चारों सूबों से नामवर शुरा इकराम तशरीफ़ लाए हैं और ये सब गालिब के हजूर नजराना अकीदत कुछ इस तरह से पेश करेंगे कि गालिब की किसी ज़मीन में चंद अशार ज़रूर पेश फरमाएंगे। ये एक ट्रिब्यूट, एक होमेज, एक खराज तहसीन है जो हम अपने उस अजीम बुज़ुर्ग को पेश करना चाह रहे हैं। इसके अलावा अशुरा से हमने ये भी गुजारिश की कि वो अपनी कोई ताज़ा तख्लीक भी इसके साथ साथ सुनाएं, क्योंकि किसी शायर को खराज तहसीन पेश करने का सबसे बेहतर और मौसर तरीका शायरी की ज़बान ही में हो सकता है। इसके साथ साथ एक चीज़ ख्वातीन हज़रात आपके लिए मैंने ज़ाती तौर पर फरमाइश की हम आज के सब शुरा इकराम से कि वो गालिब का कोई ऐसा शेर जो उन्हें सबसे ज़्यादा पसंद हो वो हमें बताएं, ताकि उनके तारुफ़ में उनके शेर की बजाय आज की इस महफिल के हवाले से गालिब का वो शेर मैं आपकी खिदमत में पेश करूं। तो इससे पहले कि मैं ख़ुद इस महफिल का आगाज़ करूं, मैं गालिब का एक ऐसा शेर जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है आपकी खिदमत में पेश करता हूं कि हर नफस हर यक नफस जाता है किस्ते उम्र में, हर नफस हर यक नफस जाता है किस्ते उम्र में, हैफ है उन पर जो कहवें जिंदगानी मुफ्त है। बहुत शुक्रिया। एक पुरानी गज़ल है गालिब की ज़मीन में, उसके चंद अशार पेश करता हूँ। देखता रहता हूँ मैं जो कुछ परेशानी करे, देखता रहता हूँ मैं जो कुछ परेशानी करे, फैसले जब दिल के हों तो क्या हुनरदानी करे। देखता रहता हूँ मैं जो कुछ परेशानी करे, फैसले जब दिल के हों तो क्या हुनरदानी करे, आँख में मंजर का जाला कान में गर्दे सदा, आँख में मंजर का जाला कान में गर्दे सदा, दश्त का माहौल पैदा खाना वीरानी करे, दश्त का माहौल पैदा खाना वीरानी करे। और एक तो उसकी निगाहों ने किया बेदस्तो पा, एक तो उसकी निगाहों ने किया बेदस्तो पा, उस पर ये मुश्किल कि अपना दिल भी मनमानी करे, एक तो उसकी निगाहों ने किया, एक तो उसकी निगाहों ने किया बेदस्तो पा, इस पर ये मुश्किल कि अपना दिल भी मनमानी करे, और सामने आया है तो मेरे रगो पै में उतर, सामने आया है तो मेरे रगो पै में उतर, मैं तो आईना नहीं जो सिर्फ हैरानी करे, सामने आया है तो मेरे रगो पै में उतर, मेरे रगो पै में उतर, मैं तो आईना नहीं जो सिर्फ हैरानी करे। और क्या कहूँ अमजद हवाए इस तराबे दीद को, क्या कहूँ अमजद हवाए इस तराबे दीद को, दश्ते दिल को एक पल में शबनमिस्तानी करे, क्या कहूँ अमजद हवाए इस तराबे दीद को, दश्ते दिल को एक पल में शबनमिस्तानी करे। बहुत शुक्रिया। अब एक नज़्म मैं अर्ज करता हूँ, इसका उन्वान है तुम्हें मुझसे मोहब्बत है। मोहब्बत की तबीयत में ये कैसा बचपना कुदरत ने रखा है, मोहब्बत की तबीयत में ये कैसा बचपना कुदरत ने रखा है कि ये जितनी पुरानी जितनी भी मजबूत हो जाए इसे ताईदे ताज़ा की ज़रूरत फिर भी रहती है। मोहब्बत की तबीयत में ये कैसा बचपना कुदरत ने रखा है कि ये जितनी पुरानी जितनी भी मजबूत हो जाए इसे ताईदे ताज़ा की ज़रूरत फिर भी रहती है। यकीन की आखिरी हद तक दिलों में लहलहाती हो, निगाहों से टपकती हो,
लहू में जगमगाती हो, हजारों तरह के दिलकश हसीं हाले बनाती हो, इसे इजहार के लफ्जों की हाजत फिर भी रहती है। हजारों तरह के दिलकश हसीं हाले बनाती हो, इसे इजहार के लफ्जों की हाजत फिर भी रहती है। मोहब्बत मांगती है यूं गवाही अपने होने की, मोहब्बत मांगती है यूं गवाही अपने होने की, कि जैसे तिफले सादा शाम को एक बीज बोए और शब में बारहा उठे, जमीन को खोद कर देखे कि पौधा अब कहाँ तक है। मोहब्बत मांगती है यूं गवाही अपने होने की, कि जैसे तिफले सादा शाम को एक बीज बोए और शब में बारहा उठे, जमीन को खोद कर देखे कि पौधा अब कहाँ तक है। मोहब्बत की तबीयत में अजब तकरार की खू है, मोहब्बत की तबीयत में अजब तकरार की खू है, कि ये इकरार के लफ्ज़ों को सुनने से नहीं थकती। मोहब्बत की तबीयत में अजब तकरार की खू है, कि ये इकरार के लफ्ज़ों को सुनने से नहीं थकती। बिछड़ने की घड़ी हो या कोई मिलने की साथ हो, इसे बस एक ही धुन है, कहो मुझसे मोहब्बत है, कहो मुझसे मोहब्बत। मोहब्बत की तबीयत में अजब तकरार की खू है, कि ये इकरार के लफ्ज़ों को सुनने से नहीं थकती। बिछड़ने की घड़ी हो या कोई मिलने की साथ हो, इसे बस एक ही धुन है, कहो मुझसे मोहब्बत है, कहो मुझसे मोहब्बत है, तुम्हें मुझसे मोहब्बत है। समुंदर से कहीं गहरी, सितारों से सिवा रोशन, हवाओं की तरह कायम, पहाड़ों की तरह धायम, ज़मीं से आसमां तक जिस कदर अच्छे मनाजर हैं, मोहब्बत के किनारे हैं, वफा के इस्तियारे हैं। ज़मीं से आसमां तक जिस कदर अच्छे मनाजर हैं, मोहब्बत के किनारे हैं, वफा के इस्तियारे हैं, हमारे हैं, हमारे वास्ते ये चांदनी रातें संवरती हैं, सुनहरा दिन निकलता है। हमारे वास्ते ये चांदनी रातें संवरती हैं, सुनहरा दिन निकलता है। मोहब्बत जिस तरफ जाए ज़माना साथ चलता है, मोहब्बत जिस तरफ जाए ज़माना साथ चलता है। कुछ ऐसी बेसकूनी है वफा की सरजमीनों में, कि जो अहले मोहब्बत को सदा बेचैन रखती है। कुछ ऐसी बेसकूनी है वफा की सरजमीनों में, कि जो अहले मोहब्बत को सदा बेचैन रखती है, कि जैसे फूल में खुशबू, कि जैसे हाथ में पारा, कि जैसे शाम का तारा। कि जो अहले मोहब्बत को सदा बेचैन रखती है, कि जैसे फूल में खुशबू, कि जैसे हाथ में पारा, कि जैसे शाम का तारा। मोहब्बत करने वालों की सहर रातों में रहती है, मोहब्बत करने वालों की सहर रातों में रहती है। गुमा के शाखचों में आशियां बनता है उल्फत का, ये ऐने वसल में भी हिजर के खदशों में रहती है। गुमा के शाखचों में आशियां बनता है उल्फत का, ये ऐने वसल में भी हिजर के खदशों में रहती है। आखिरी बंद है कि मोहब्बत के मुसाफिर जिंदगी जब काट चुकते हैं, मोहब्बत के मुसाफिर जिंदगी जब काट चुकते हैं, थकन की किरचियां चुनते वफा की अजरकें पहने, थकन की किरचियां चुनते वफा की अजरकें पहने, समय की रह गुजर की आखिरी सरहद पर रुकते हैं, तो कोई डूबती सांसों की डोरी थाम कर धीरे से कहता है, ये सच है ना, हमारी जिंदगी एक दूसरे के नाम लिखी थी। तो कोई डूबती सांसों की डोरी थाम कर धीरे से कहता है, ये सच है ना, हमारी जिंदगी एक दूसरे के नाम लिखी थी। धुंधलका सा जो आंखों के करीबों दूर फैला है, इसी का नाम चाहत है। तुम्हें मुझसे मोहब्बत थी, तुम्हें मुझसे मोहब्बत है, मोहब्बत की तबीयत में ये कैसा बचपना कुदरत ने रखा। और ख़ातून हज़रात, अब क्वेटा से हमारे मेहमान तशरीफ़ लाते हैं, हावी आज़म साहब, और इनका पसंदीदा शेर मैं आपकी नज़र करता हूँ गालिब का, कि ज़ोफ़ से गिरिया मुबद्दल बदमे सर्द हुआ, ज़ोफ़ से गिरिया मुबद्दल बदमे सर्द हुआ, बावर आया हमें पानी का हवा हो जाना। जनाब हावी आज़म, हर सांस
काटती है बराबर की सांस को। हर सांस काटती है बराबर की सांस को। इंसान हयात मर्ग नुमा का शिकार है। हर सांस काटती है बराबर की सांस को। इंसान हयात मर्ग नुमा का शिकार है। खुशबू अलग है फूल से, खुशबू अलग है फूल से, पेवस्ता खार है। खुशबू अलग है फूल से, पेवस्ता खार है। हम तुमसे दूर और कोई हम किनार है। खुशबू और कोई हम किनार, खुशबू अलग है फूल से, पेवस्ता खार है। हम तुमसे दूर और कोई हम किनार है। एक मुख्तसर सी गज़ल, मुझ पर ये पाबंदी थी कि सिर्फ जो है गालिबी की ज़मीन में जो है कुछ कहना है। बच्चों को वो मेरे सबबे इज्तनाब है, बच्चों को वो मेरे सबबे इज्तनाब है, सबबे इज्तनाब है, मेरे गए दिनों का जो रंगीन बाप है। बच्चों को वो मेरे सबबे इज्तनाब है, मेरे गए दिनों का जो रंगीन बाप है। नाकाबिले बयां मज़ा उस अमर का न पूछ, नाकाबिले बयां मज़ा उस अमर का न पूछ, जो आम तौर पर सबबे इज्तनाब है। किस्मत है तेरे हाथ में, किस्मत है तेरे हाथ में, ये भूल है तेरी। किस्मत है तेरे हाथ में, ये भूल है तेरी। किस्मत है तेरे साथ के तू कामयाब है। किस्मत है तेरे हाथ में, ये भूल है तेरी। किस्मत है तेरे साथ के तू कामयाब है। हम क्या हैं और क्या है हमारी दुआ भला, हम क्या हैं और क्या है हमारी दुआ भला। वो आए दरे कबूल दुआ मुस्तजाब है। हम क्या हैं और क्या है हमारी दुआ भला, वाह दरे कबूल दुआ मुस्तजाब है। वाबस्ता इससे तलख हसी वाक़ियात हैं, वाबस्ता इससे तलख हसी वाक़ियात है। अच्छा है और न कोई ज़माना ख़राब है। वाबस्ता इससे तलख हसी वाक़ियात हैं, अच्छा है और न कोई ज़माना ख़राब है। कमज़ोर और कवि की नहीं बात जंग में, कमज़ोर और कवि की नहीं बात जंग में, कारी हो जिसका वार वही कामयाब है। कमज़ोर और कवि की नहीं बात जंग में, कारी हो जिसका वार वही कामयाब है। अच्छा हुआ कि हमको निकाला बहिश्त से, अच्छा हुआ कि हमको निकाला बहिश्त से, दायम सुकून पेश रवे इस्तराब है। अच्छा हुआ, अच्छा हुआ कि हमको निकाला बहिश्त से, दायम सुकून पेश रवे इस्तराब है। आखिरी शेर है, सब आदमी के रद्द अमल पर है मुनहसर। सब आदमी के रद्द अमल पर है मुनहसर, दरअसल खूब है न कोई शय खराब है। बहुत अच्छी, बहुत अच्छी। गालिबी की, गालिब की ज़मीन में ही अपनी गज़ल पेश फरमा रहे थे हमारे क्वेटा से आए हुए मेहमान जनाब हावी आज़म साहब। और अब तशरीफ़ लाती हैं कराची से हमारी नई नस्ल की बहुत महबूब पसंदीदा बहुत उम्दा शायरा मोहतरमा शाहिदा हसन। इनका पसंदीदा शेर आपकी नज़र है कि फूंका है किसने गोशे मोहब्बत में ऐ खुदा, फूंका है किसने गोशे मोहब्बत में ऐ खुदा, अफसून इंतज़ार तमन्ना कहें जिसे। गालिब की ज़मीन में चंद अशआर
वो फिराक और वो विसाल कहाँ, वहशतों को भी अब कमाल कहाँ, वहशतों को भी अब कमाल कहाँ, अब जुनू कारे बेमिसाल कहाँ, वहशतों को भी अब कमाल कहाँ, अब जुनू कारे बेमिसाल कहाँ, और खुद से भी मांगती नहीं खुद को, खुद से भी मांगती नहीं खुद को, तुझसे फिर ख्वाहिशे सवाल कहाँ, खुद से भी मांगती नहीं खुद को, खुद से भी मांगती नहीं खुद को, तुझसे फिर ख्वाहिशे सवाल कहाँ, और मेरे हमरंग पैरहन पहने, मेरे हमरंग पैरहन पहने शाम ऐसी शिकस्ता हाल कहाँ, मेरे हमरंग पैरहन पहने, मेरे हमरंग पहरहन पहने शाम ऐसी शिकस्ता हाल कहाँ, और जो हवाएं उड़ा के ले जाएं, जो हवाएं उड़ा के ले जाएं उन जमानों से फिर विसाल कहाँ, जो हवाएं उड़ा के ले जाएं उन जमानों से फिर विसाल कहाँ, और शेरे के सुबह की भीड़ में कहूँ किससे, सुबह की भीड़ में कहूँ किससे, हो गई रात पायमाल कहाँ, सुबह की भीड़ में कहूँ किससे, सुबह की भीड़ में कहूँ किससे, हो गई रात पायमाल कहाँ, और तेरे ख्वाबों के बाद आँखों में, तेरे ख्वाबों के बाद आँखों में हो सकी रोशनी बहाल कहाँ, तेरे ख्वाबों के बाद आँखों में, तेरे ख्वाबों के बाद आँखों में हो सकी रोशनी बहाल कहाँ, और बेइरादा जो बख्श दी तूने, बेइरादा जो बख्श दी तूने उस खुशी का तुझे ख्याल कहाँ, उस खुशी का तुझे ख्याल कहाँ, बेइरादा जो बख्श दी तूने उस खुशी का तुझे ख्याल कहाँ, और ढूंढते ढूंढते मैं थक भी चुकी, ढूंढते ढूंढते मैं थक भी चुकी, खो गए मेरे माहो साल कहाँ, ढूंढते ढूंढते मैं थक भी चुकी, खो गए मेरे माहो साल कहाँ, वहशतों को भी अब कमाल कहाँ, बेइरादा जो बख्श दी तूने, बेइरादा जो बख्श दी तूने उस खुशी का तुझे ख्याल कहाँ, और तेरे ख्वाबों के बाद आँखों में हो सकी रोशनी बहाल कहाँ। ये गजल के चंद शार पेश करते हैं। सबब क्या है कभी समझी नहीं मैं, सबब क्या है कभी समझी नहीं मैं, कभी समझी नहीं मैं कि टूटी तो बहुत बिखरी नहीं मैं, सबब क्या है कभी समझी नहीं मैं कि टूटी तो बहुत बिखरी नहीं मैं, और रखी है गुफ्तगु उससे हर एक पल, रखी है गुफ्तगु उससे हर एक पल, सुखन जिससे कभी रखती नहीं मैं, जो पहुंची साहिलों पर तब खुला है कि अब वो तशनगी रखती नहीं मैं, जो पहुंची साहिलों पर तब खुला है कि अब वो तशनगी रखती नहीं मैं, अजब थी रह गुजर भी जिंदगी की, अजब थी रह गुजर भी जिंदगी की, कदम रख कर कभी पलटी नहीं मैं, कदम रख कर कभी पलटी नहीं मैं, करूं क्यों याद तेरे खालो खदब, करूं क्यों याद तेरे खालो खदब, शिकस्ता आईने चुनती नहीं मैं, शिकस्ता आईने चुनती नहीं मैं, सबब क्या है कभी समझी नहीं। तशरीफ लाते हैं पेशावर से हमारे मेहमान शायर जनाब गुलाम मोहम्मद कासिर, और इनका पसंदीदा शेर है उसी ज़मीन में जिसमें शायद ने पहली गज़ल सुनाई,
کہ تھی وہ ایک شخص کے تصور سے، تھی وہ ایک شخص کے تصور سے، اب وہ رانائی یہ خیال کہاں۔ تشریف لاتے ہیں غلام محمد قاصر۔ غالب کی زمین میں صحرائے تمنا میں یقین اور گماں اور، صحرائے تمنا میں یقین اور گماں اور، قدموں کے نشاں اور ہیں سجدوں کے نشاں اور۔ صحرائے تمنا میں یقین اور گماں اور، قدموں کے نشاں اور ہیں سجدوں کے نشاں اور، اور ہم اس پہ بناتے رہے ایک نام کی لہریں، ہم اس پہ بناتے رہے ایک نام کی لہریں، اوروں کے لیے لکھتی رہی ریگ رواں اور، اوروں کے لیے لکھتی رہی ریگ رواں اور۔ اور ویسے تو ہر ایک شخص کا ہے اپنا ہی جادو، ویسے تو ہر ایک شخص کا ہے اپنا ہی جادو، ان جاگتی آنکھوں نے جگائے ہیں جہاں اور۔ ہم کب سے لیے پھرتے ہیں ایک شہر کا نقشہ، اور حسرت تعمیر بناتی ہے مکان اور۔ ہم کب سے لیے پھرتے ہیں ایک شہر کا نقشہ، اور حسرت تعمیر بناتی ہے مکان اور۔ اور رازوں کا یہ جنگل تو کسی پر نہیں کھلتا، رازوں کا یہ جنگل تو کسی پر نہیں کھلتا، پیڑوں کی زباں اور پرندوں کی زباں اور۔ رازوں کا یہ جنگل تو کسی پر نہیں کھلتا، پیڑوں کی زباں اور پرندوں کی زباں اور۔ اور سلگے ہوئے ہر سال کی کچھ آخری شامیں، سلگے ہوئے ہر سال کی کچھ آخری شامیں، جب آگ جلاتی ہیں تو اٹھتا ہے دھواں اور۔ سلگے ہوئے ہر سال کی کچھ آخری شامیں، جب آگ جلاتی ہیں تو اٹھتا ہے دھواں اور۔ نظر نظر میں ادائے جمال رکھتے تھے ہم، ایک شخص کا کتنا خیال رکھتے تھے۔ نظر نظر میں ادائے جمال رکھتے تھے ہم، ایک شخص کا کتنا خیال رکھتے تھے۔ ایک غزل کے کچھ شعر کے، گلیوں کی اداسی پوچھتی ہے گھر کا سناٹا کہتا ہے، گلیوں کی اداسی پوچھتی ہے گھر کا سناٹا کہتا ہے، اس شہر کا ہر رہنے والا کیوں دوسرے شہر میں رہتا ہے۔ گلیوں کی اداسی پوچھتی ہے گھر کا سناٹا کہتا ہے، اس شہر کا ہر رہنے والا کیوں دوسرے شہر میں رہتا ہے۔ اور ایک خواب نما بیداری میں جاتے ہوئے اس کو دیکھا تھا، ایک خواب نما بیداری میں جاتے ہوئے اس کو دیکھا تھا، احساس کی لہروں میں اب تک حیرت کا سفینہ بہتا ہے۔ اور پھر جسم کے منظر نامے میں سوئے ہوئے رنگ نہ جاگ اٹھیں، پھر جسم کے منظر نامے میں سوئے ہوئے رنگ نہ جاگ اٹھیں، اس خوف سے وہ پوشاک نہیں بس خواب بدلتا رہتا ہے۔ پھر جسم کے منظر نامے میں سوئے ہوئے رنگ نہ جاگ اٹھیں، اس خوف سے وہ پوشاک نہیں بس خواب بدلتا رہتا ہے۔ اور ہر عہد نے زندہ غزلوں کے کتنے ہی جہاں آباد کیے، ہر عہد نے زندہ غزلوں کے کتنے ہی جہاں آباد کیے، پر تجھ کو دیکھ کے سوچتا ہوں ایک شعر ابھی تک رہتا ہے۔ غالب، آج دو صدیوں بعد بھی بعض اوقات ہم جو آج کی نسل کے نئے لکھنے والے ہیں ان سے بھی نیا لگنے لگتا ہے کچھ اشعار میں۔ ایک ایسا ہی شعر مجھے اس وقت یاد آ رہا ہے، تو محترمہ پروین فنا سید کو بلانے سے پہلے میں وہ شعر آپ کی نظر کرتا ہوں کہ غارت گرے ناموس نہ ہو گر ہوس زر، غارت گرے ناموس نہ ہو گر ہوس زر، کیوں شاہد گل باغ سے بازار میں آوے۔ اور اب محترمہ پروین فنا سید کا شعر سنیے گا، ان کا پسندیدہ، کہ تیشے بغیر مر نہ سکا کوہ کن اسد،
पेशे बगैर मर न सका कोह का नसद, सरगश्ताए खुमारे रसूमो कयूत था। ये अचानक मुझे हुआ क्या है, ये अचानक मुझे हुआ क्या है, इस हथेली पे अब लिखा क्या, इस हथेली पे अब लिखा क्या है, जा बजा इश्क के चमकते सरा, जा बजा इश्क के चमकते सरा, तुझको इस दश्त में मिला क्या है, तुझको इस दश्त में मिला क्या है। अब मैं अपनी तरह गजल सुनूंगी, मतलब ये धूल है जिसमें चल रही हूँ, ये धूल है जिसमें चल रही हूँ, सहरा तेरी खाक में मिली हूँ, सहरा तेरी खाक में पली हूँ, ऐ मेरी अना गवाह रहना, ऐ मेरी अना गवाह रहना, मैं तेरे ही साए मैं पली हूँ, मैं तेरे साए में पली हूँ, हाथों में लहू की धारियाँ, हाथों में लहू की धारियाँ हैं, मैं फूल इकट्ठे कर रही हूँ, मैं फूल इकट्ठे शेर से जो मेरे नसीब में नहीं है, जो मेरे नसीब में नहीं है, उन लम्हों की चाप सुन रही ढूंढे है उस मुगनी ये आतिश नफस को जी, जिसकी सदा हो जलवाए बरके फना मुझे। अब तशरीफ लाते हैं जनाब इफ्तखार आरिफ और इनका पसंदीदा शेर के, हुई जिनसे तवक्को खस्तगी की दाद पाने की, हुई जिनसे तवक्को खस्तगी की दाद पाने की, वो हमसे भी ज़्यादा खस्ताए तेगे सितम निकले। जनाब इफ्तखार आरिफ। बीमार के पास अग्यार के पास क्या खजाना था कि छोड़ आए हैं अग्यार के पास, क्या खजाना था कि छोड़ आए हैं अग्यार के पास,
कैसी बस्ती में किसी शहर खुशासार के पास, क्या खजाना था कि छोड़ आए हैं, क्या खजाना था कि छोड़ आए हैं अग्यार के पास, कैसी बस्ती में किसी शहर खुशासार के पास, देखिए खुलते हैं कब अनफुसो आफाक के भेद, देखिए खुलते हैं कब अनफसो आफाक के भेद, हम भी जाते तो हैं एक साहेब असरार के पास, देखिए खुलते हैं कब अनफसो आफाक के भेद, देखिए खुलते हैं कब अनफसो आफाक के भेद, हम भी जाते तो हैं एक साहेब असरार के पास, हम भी जाते तो हैं एक साहेब असरार के पास, दिल की कीमत पे भी एक अहद निभाए गए हम, दिल की कीमत पे भी एक अहद निभाए गए हम, उम्र भर बैठे रहे एक ही दीवार के पास, उम्र भर बैठे रहे एक ही दीवार के पास, दिल की कीमत पे भी एक उम्र निभाए गए हम, दिल की कीमत पे भी एक उम्र निभाए गए हम, दिल की कीमत पे भी एक उम्र निभाए गए हम, उम्र भर बैठे रहे एक ही दीवार के साथ, खिलकत शहर को मुजदा हो के इस अहद में भी, खिलकत शहर को मुजदा हो के इस अहद में भी, ख्वाब महफूज हैं एक दीदे बेदार के पास, खिलकत शहर को मुजदा हो के इस अहद में भी, खिलकत शहर को मुजदा हो के इस अहद में भी, ख्वाब महफूज है एक दीदे बेदार के पास, दिन निकलता है तो लगता है कि जैसे सूरज सुबह रोशन की अमानत था शबे तार के पास, दिन निकलता है, वाह वाह वाह, दिन निकलता है तो लगता है कि जैसे सूरज, दिन निकलता है तो लगता है कि जैसे सूरज एक अमानत था सुबह रोशन की अमानत था शबे तार के पास, सुबह रोशन की अमानत था शबे तार के पास, एक गिरा देखिएगा कि शह खूबाने जहां ऐसी भी उजलत क्या है, शह खूबाने जहां ऐसी भी उजलत क्या है, खुद ब खुद पहुंचे है गुल गोशे दस्तार के पास, शह खूबाने जहां ऐसी भी उजलत क्या है, शह खूबाने जहां ऐसी भी उजलत क्या है, खुद ब खुद पहुंचे है गुल गोशे दस्तार के पास, खिलकत शहर को मुजदा हो के इस अहद में भी, ख्वाब महफूज हैं एक दीदे बेदार के पास, देखिए खुलते हैं कब अनफुसो आफाक के भेद, हम भी जाते तो हैं एक साहेब असरार के पास। वहशत का असर ख्वाब की ताबीर में होता, वहशत का असर ख्वाब की ताबीर में होता, एक जागने वाला मेरी तकदीर में होता, वहशत का असर ख्वाब की ताबीर में होता, एक जागने वाला मेरी तकदीर में होता, उस आहुए रम खुर्दो खुश चश्म की खातिर, उस आहुए रम खुर्दो खुश चश्म की खातिर, एक हल्का खुशबू मेरी जंजीर में होता, उसा हुए रम खुर्दो खुश चश्म की खातिर, उसा हुए रम खुर्दो खुश चश्म की खातिर, एक हल्का खुशबू मेरी जंजीर में होता, एक हल्का खुशबू एक आलम खूबी है मयसर मगर है काश, एक आलम खूबी है मयसर मगर है काश, उस गुल का इलाका मेरी जागीर में होता, एक आलम खुशबू है मयसर मगर है काश, उस गुल का इलाका मेरी जागीर में होता, एक आलम खुशबू है मयसर मगर है काश, उस गुल का इलाका मेरी जागीर में होता, महताब में एक चांद सी सूरत नजर आती है, महताब में एक चांद सी सूरत नजर आती,
نسبت کا شرف سلسلہ میر میں ہوتا، مہتاب میں چاند سی صورت نظر آتی، نسبت کا شرف سلسلہ میر میں ہوتا، مرتا علی صاحب مرتا جو کسی پر تو اسے مار کے رکھتا، مرتا جو کسی پر تو اسے مار کے رکھتا، غالب کا چلن عشق کی تقصیر میں ہوتا، مرتا جو کسی پر تو اسے مار کے رکھتا، غالب کا چلن عشق کی تقصیر میں ہوتا، ایک قامت زیبا کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ ہے، قامت زیبا کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ ہے، ہوتا تو میرے حرف گراہگیر میں ہوتا، قامت زیبا کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ ہے، ہوتا تو میرے حرف گراہگیر میں ہوتا، مہتاب میں ایک چاند سی صورت نظر آتی، نسبت کا شرف ایک عالم خوبی ہے میسر، مگر اے کاش اس گل کا علاقہ میری جاگیر میں ہوتا۔ بہت عمدہ، بہت عمدہ، بہت عمدہ۔ تے جناب افتخار عارف، اور اب تشریف لاتے ہیں جناب محسن بھوپالی۔ خواتین حضرات، یہاں میں یہ بات آپ کے گوش گزار کرتا چلوں کہ محسن بھوپالی صاحب ایک بہت ہی موذی بیماری سے اللہ نے ان کو شفا دی، مگر اب ان کے گلے کے کارڈ جو ووکل کارڈ جو ہیں ان کی جگہ ایک مشینی آلہ ہے۔ بہرحال یہ ان کی محبت ہے کہ غالب کی اس محفل میں شریک ہونے کے لیے تشریف لائے، اور انہوں نے اس کے لیے ہمت بھی ہے اور بڑھائی بھی ہے۔ اور پہلے ان کا جو شعر ان کو پسند ہے، اتفاق سے مجھے بھی بہت پسند ہے اور یقیناً آپ کو بھی ہوگا، کہ دیر و حرم آئینہ تکرار تمنا، دیر و حرم آئینہ تکرار تمنا، واماندگی شوق تراشے ہے پناہ۔ جناب محسن بھوپالی، عرض کرتا ہوں غالب کا مصرع ہے کہ مجدائے رہ روانے رائے سخن، تین چار شعر ہیں اس میں کہ پیرتی ہی نہیں نگاہ سخن، پیرتی ہی نہیں نگاہ سخن، کتنی روشن ہے شاہراہ سخن، پیرتی ہی نہیں نگاہ سخن، کتنی روشن ہے شاہراہ سخن، اور میں نے توڑا تلسم وہم و خواب، میں نے توڑا تلسم وہم و خواب، مجھ سے سرزد ہوا گناہ سخن، مجھ سے سرزد ہوا گناہ سخن، میں نے توڑا تلسم وہم و خواب، مجھ سے سرزد ہوا گناہ سخن، اور ماورا کا بدل گیا مفہوم، کہکشاں بھی ہے گرد راہ سخن، بہت اچھے، ماورا کا بدل گیا مفہوم، ماورا کا بدل گیا مفہوم، کہکشاں بھی ہے گرد راہ سخن۔ آخری شعر، کب ہوئے سرفراز اہل نشاں، کب ہوئے سرفراز اہل نشاں، کب ہوئے سرفراز اہل نشاں، اور کب رہی سرنگوں کلاہ سخن، کب رہی سرنگوں کلاہ سخن، کب ہوئے سرفراز اہل نشاں، کب رہی سر نگو کلائے سخن۔ ایک مطلب اور ایک شعر دیکھیے گے، یہ میرے چاروں طرف کس لیے اجالا ہے، تیرا خیال ہے یا دن نکلنے والا ہے، تیرا خیال ہے یا دن نکلنے والا ہے، یہ میرے چاروں طرف کس لیے اجالا ہے، میرا خیال ہے یا دن نکلنے والا ہے، اور یقین مانو میں کب کا بکھر گیا ہوتا، تمہاری یاد نے اب تک مجھے سنبھالا ہے، کیا بولتا ہوا مصرع، یقین مانو میں کب کا بکھر گیا ہوتا،
तुम्हारी याद ने अब तक मुझे संभाला है। गजल के चंद शेर हैं, गालिब की जमीन से इस्तेफादा किया है, उन्होंने भी इसी रदीफ में बांधा। मतलब देखिए कि उससे पैमाई कुछ ऐसा बांधा, उससे पैमाई कुछ ऐसा बांधा, जिस्म से जान का रिश्ता बांधा। कि किसी आलम में भी मायूस न थे, किसी आलम में भी हमने हसरत को तमन्ना बांधा। अच्छा, हमने हसरत को तमन्ना बांधा। किसी आलम में भी मायूस न थे, हमने हसरत को तमन्ना बांधा। और ये मुसलसल है कि फिर गुजारे हुए मौसम लौटे, फिर गुजारे हुए मौसम लौट, फिर खतो रंग ने नक्शा बांधा। फिर गुजारे हुए मौसम लौटे, फिर खतो रंग ने नक्शा बांधा। फिर हुआ सिलसिले अश्क रवा, फिर हुआ फिर ख्यालात ने तांता बांधा। फिर हुआ सिलसिले अश्क रवा, फिर ख्यालात ने तांता बांधा। और उसको देखा न नजर भर के कभी, और शेरों में सरापा बांधा। फिर हुआ सिलसिले अश्क रवा, फिर ख्यालात ने तांता बांधा। और उसको देखा न नजर भर के कभी, और शेरों में सरापा बांधा। और ये देखिए कि बात कहने की हमेशा भूले, बात कहने की हमेशा भूले, लाग अंगुष्ट पे धागा बांधा। बात कहने की हमेशा भूले, लाख अंगुष्ट पे धागा बांधा। और देर थी इसने सुखन की मोहसिन, देर थी इसने सुखन की मोहसिन, फिर समा हमने भी ऐसा बांधा। बहुत अच्छा, फिर समा हमने भी ऐसा बांधा। जनाब मोहसिन भोपाली कराची से तशरीफ लाए, अपना कलाम अता फरमा रहे थे। अब तशरीफ लाते हैं जनाब शहजाद अहमद, जदीद उर्दू गज़ल के बहुत अहम शायर, और इनका पसंदीदा शेर गालिब का शेर करता हूँ कि ज़िंदगी अपनी जब इस शक्ल से गुज़री गालिब, ज़िंदगी अपनी जब इस शक्ल से गुज़री गालिब, हम भी क्या याद करेंगे कि खुदा रखते थे। जनाब शहजाद अहमद गालिब की ज़मीन में ये ग़ज़ल। वाकया कोई न जन्नत में हुआ मेरे बाद, वाकया कोई न जन्नत में हुआ मेरे बाद, आसमानों में अकेला है खुदा मेरे बाद। वाकया कोई न जन्नत में हुआ मेरे बाद, आसमानों में अकेला है खुदा मेरे बाद। फिर दिखाता है मुझे जन्नत फिरदौस के ख्वाब, फिर दिखाता है मुझे जन्नत फिरदौस के ख्वाब, क्या फरिश्तों में तेरा जी न लगा मेरे बाद। वाकया कोई न जन्नत में हुआ मेरे बाद, आसमानों में अकेला है खुदा मेरे बाद। फिर दिखाता है मुझे जन्नत फिरदौस के ख्वाब, क्या फरिश्तों में तेरा, क्या फरिश्तों में तेरा जी न लगा मेरे बाद। कुछ नहीं है तेरी दुनिया में हयूलों के सिवा, कुछ नहीं है तेरी दुनिया में हयूलों के सिवा, मुझसे पहले भी वही था जो हुआ मेरे बाद।
कुछ नहीं है तेरी दुनिया में हयूलों के सिवा, मुझसे पहले भी वही था जो हुआ मेरे बाद। खाके सहराए जुनून नर्म है रेशम की तरह, खाके सहराए जुनून नर्म है रेशम की तरह, आबला है न कोई आबला पा मेरे बाद। मेरे अंजाम पे हंसने की तमन्ना न करो, मेरे अंजाम पे हंसने की तमन्ना न करो, कम ही बदलेगी गुलिस्तां की हवा मेरे बाद। मेरे अंजाम पे हंसने की तमन्ना न करो, कम ही बदलेगी गुलिस्तां की हवा मेरे बाद। खत्म अफसाना हुआ बात समझ में आई, खत्म अफसाना हुआ बात समझ में आई, सारी दुनिया ने मुझे जान लिया मेरे बाद। खत्म अफसाना हुआ बात समझ में आई, सारी दुनिया ने मुझे जान लिया मेरे बाद। यार होते तो मुझे मुंह पे बुरा कह देते हैं। बहुत अच्छे, यार होते तो मुझे मुंह पे बुरा कह देते, बज्म में मेरा गिला सबने किया मेरे बाद। यार होते तो मुझे मुंह पे बुरा कह देते, बज्म में मेरा गिला सबने किया मेरे बाद। और एक गिरा है कि हूँ परे काहे शबो रोज मगर सोचता हूँ, हूँ परे काहे शबो रोज मगर सोचता हूँ, मगर सोचता हूँ किसके घर जाएगा सैलाब बला मेरे बाद। हूँ परे काहे शबो रोज मगर सोचता हूँ किसके घर जाएगा सैलाब बला मेरे बाद। इस जमीन में वो कोई और गजल भी कहता, इस जमीन में वो कोई और गजल भी कहता, लेकिन अफसोस के गालिब न हुआ मेरे बाद। इस जमीन में वो कोई और गजल भी कहता, लेकिन अफसोस के गालिब न हुआ मेरे बाद। अब एक गजल के दो चार शेर मुझे याद आ गए, वो सुना देता हूँ। देखने उसको कोई मेरे सिवा क्यों आए, देखने उसको कोई मेरे सिवा क्यों आए, मेरे हमराह या नक्शे कफे पा क्यों आए। देखने उसको कोई मेरे सिवा क्यों आए, मेरे हमराह या नक्शे कफे पा क्यों आए। कल थी ये फिक्र उसे हाल सुनाएं कैसे, कल थी ये फिक्र उसे हाल सुनाएं कैसे, आज ये सोचते हैं उसको सुना क्यों आए। अदल व इंसाफ तकाजाए मशीयत ही सही, जिंदगी ही में मगर रोजे जजा क्यों आए। कैदियों के लिए बेहतर है कि घुटकर मर जाएं, कैदियों के लिए बेहतर है कि घुटकर मर जाएं। रोशनी जब नहीं आती तो हवा क्यों आए। कैदियों के लिए बेहतर है कि घुटकर मर जाएं। रोशनी जब नहीं आती तो हवा क्यों आए। मेरे हमराह ये नक्शे कफे पा क्यों। अब उर्दू और पंजाबी के बहुत अहम, बहुत नामवर शायर लाहौर से तशरीफ़ लाते हैं, जनाबे अहमद राही। और अहमद राही का पसंदीदा शेर आपकी नज़र है कि घर में था क्या कि तेरा गम उसे गारत करता, घर में था क्या कि तेरा गम उसे गारत करता, वो जो रखते थे हम एक हसरत तामीर सो है। जनाबे अहमद राही। यूं न गुमसुम रहा करे कोई,
यूं न गुमसुम रहा करे कोई, कुछ सुना कुछ कहा करे कोई। यूं न गुमसुम रहा करे कोई, कुछ सुना कुछ कहा करे कोई। दर्द ही जब दबाए दिल ठहरा, दर्द ही जब दबाए दिल ठहरा, दर्द की क्यों दुआ करे कोई। दर्द ही जब दबाए दिल ठहरा, दर्द की क्यों दुआ करे कोई। बेवफाई जहां की खूह हो, वहां क्या उम्मीदें वफा करे। बेवफाई जहां की खूह हो, वहां क्या उम्मीदें वफा करे कोई। यास के बेकरां अंधेरों में, यास के बेकरां अंधेरों में कोई बतलाए क्या करे हो। यास के बेकरां अंधेरों में कोई बतलाए क्या करे कोई। इंतहा प्यार की है महरूमी, इंतहा प्यार की है महरूमी, सोच कर इब्तदा करे कोई। इंतहा प्यार की है महरूमी, सोच कर इब्तदा करे कोई। वो के है अपनी जिंदगी राही, वो के है अपनी जिंदगी राही, कैसे उसको खफा करे कोई। बहुत अच्छा, क्या कहते हैं। एक गजल के दो चार शेर। ऐ दोस्त तेरे बाद जो गुजरी दिलो जहाँ पर, ऐ दोस्त तेरे बाद, तेरे बाद जो गुजरी दिलो जहाँ पर, वो दर्द की रूदाद रकम होती नहीं है। वो दर्द की रूदाद रकम होती नहीं है। इस दिल को मिली जो तेरी फुरकत की बदौलत, इस दिल को मिली जो तेरी फुरकत की बदौलत, वो टीस किसी लहजा भी कम होती नहीं है। वो टीस किसी लहजा भी कम होती नहीं है। होंठों से हंसी छिन गई, कुछ इसका नहीं गम। होंठों से हंसी छिन गई, कुछ इसका नहीं गम। है रंज के अब आंख भी नम होती नहीं। होंठों से हंसी छिन गई, सुभान अल्लाह, होंठों से हंसी छिन गई, कुछ इसका नहीं गम। है रंज के अब आंख भी नम होती नहीं। आंख भी नम होती नहीं, नम होती नहीं है। दुश्वार अगरचे है बहुत ही रहे हस्ती, दुश्वार अगरचे है बहुत ही रहे हस्ती, आसान भी कुछ राह अदम होती नहीं है। बहुत अच्छा, आसान भी कुछ राह अदम होती नहीं है। बहुत उम्र जनाब अहमद राही अपना कलाम सुना रहे थे, और अब हमारे आपके बहुत महबूब शायर तशरीफ लाते हैं, जनाब अहमद फराज, और इनका पसंदीदा शेर आपकी नज़्म है कि है कहाँ तमन्ना का दूसरा कदम या रब, है कहाँ तमन्ना का दूसरा कदम या रब, हमने दश्ते इमकान को एक नक्शे पा पाया। जनाब अहमद फराज। एक पुरानी गजल है गालिब की, उसमें मुंतजर कब से तहय्युर है तेरी तकरीर का, मुंतजर कब से तहय्युर है तेरी तकरीर का, बात कर तुझ पर गुमा होने लगा तस्वीर का। मुंतजर कब से तहय्युर है तेरी तकरीर का, बात कर तुझ पर गुमा होने लगा तस्वीर का। जिस तरह बादल का साया प्यास भड़काता रहे,
जिस तरह बादल का साया प्यास भड़काता रहे, मैंने ये आलम भी देखा है तेरी तस्वीर का। जिस तरह बादल का साया प्यास भड़काता रहे, मैंने ये आलम भी देखा है तेरी तस्वीर का। रात क्या सोए कि बाकी उम्र की नींद उड़ गई। क्या बात है, रात क्या सोए कि बाकी उम्र की नींद उड़ गई। ख्वाब क्या देखा कि धड़का लग गया ताबीर का। रात क्या सोए कि बाकी उम्र की नींद उड़ गई। ख्वाब क्या देखा कि धड़का लग गया ताबीर का। जाने किस आलम में तू बिछड़ा के है तेरे बगैर। जाने किस आलम में तू बिछड़ा के है तेरे बगैर। आज तक हर नक्श फरियादी मेरी तहरीर का। आज तक हर नक्श फरियादी मेरी तहरीर का। और इश्क में सर फोड़ना भी क्या कि ये बेमेहर लोग। इश्क में सर फोड़ना भी क्या कि ये बेमेहर लोग। जुए खून को नाम दे देते हैं जुए शीर का। इश्क में सर फोड़ना भी क्या कि ये बेमेहर लोग। जुए खून को नाम दे देते हैं जुए शीर का। और जिसको भी चाहा उसे शिद्दत से चाहा है फराज। सिलसिला टूटा नहीं है दर्द की जंजीर का। रात क्या सोए के बाकी उम्र की नींद उड़ गई। ख्वाब क्या देखा कि धड़का लग गया ताबीर का। तू जमाना आशना तुझसे जमाना आशना। तू जमाना आशना तुझसे जमाना आशना। और हम अपने लिए भी अजनबी नाशना। तू जमाना आशना तुझसे जमाना आशना। और हम अपने लिए भी अजनबी नाशना। हम भरे शहरों में भी तन्हा हैं जाने किस तरह। हम भरे शहरों में भी तन्हा हैं जाने किस तरह। लोग वीरानों में कर लेते हैं पैदा आशना। लोग वीरानों में कर लेते हैं पैदा आशना। पता नहीं और भी हैं कुछ, याद नहीं। ये बहुत ही गजलें हैं गालिब। एक ये है जी, आँखों को जख्म दिल को गरीबां किए हुए। ये गजल, आँखों को जख्म दिल को गरीबां किए हुए। आँखों को जख्म दिल को गरीबां किए हुए। हैं याद अब तलक तेरे एहसान किए हुए। आँखों को जख्म दिल को गरीबां किए हुए। हैं याद अब तलक तेरे एहसान किए हुए। हर बार दिल ने एक नई दास्तां कही। हर बार दिल ने एक नई दास्तां कही। हर बार तेरे नाम को उन्वां किए हुए। हर बार दिल ने एक नई दास्तां कही। हर बार तेरे नाम को उन्वां किए हुए। तजदीदे इश्क क्या हो के बरसों गुजर गए। तजदीदे इश्क क्या हो के बरसों गुजर गए। तुझसे कोई सुखन भी मेरी जान किए हुए। तजदीदे इश्क क्या हो के बरसों गुजर गए। तुझसे कोई सुखन भी मेरी जान किए हुए। अब तुझसे क्या गिला हो कि एक उम्र हो गई। अब तुझसे क्या गिला हो कि एक उम्र हो गई। हमको भी कसदे कूचाए जाना किए हुए। अब तुझसे क्या गिला हो कि एक उम्र हो गई। हमको भी कसदे कूचाए जाना किए हुए। दिल से हुई है फिर तेरे बारे में गुफ्तगू। दिल से हुई है फिर तेरे बारे में गुफ्तगू। तर आंसुओं से दीदा दामा किए हुए। और जी मानता नहीं है कि हम भी भुला सकें। जी मानता नहीं है कि हम भी भुला चुकें। तेरी तरह से वादा व पैमा किए हुए। जी मानता नहीं है।
जी मानता नहीं है कि हम भी भुला चुके हैं तेरी तरह से वादों पैमा किए हुए हम वो कि तुझको शेर में तस्वीर कर दिया हम वो कि तुझको शेर में तस्वीर कर दिया सूरत गरा ने शहर को हैरान किया हम वो सूरत गरा ने शहर को हैरान किया शेर में तस्वीर कर दिया सूरत गरा ने शहर को हैरान किए हुए ऐ इश्क हमसे और भी होंगे जमाने में ऐ इश्क हमसे और भी होंगे जमाने में अच्छे भले घरों को बयाबां किए हुए ऐ इश्क हमसे और भी होंगे जमाने में ऐ इश्क हमसे और भी होंगे जमाने में अच्छे भले घरों को बयाबां किए हुए ऐ इश्क हमसे और भी होंगे जमाने में अच्छे भले घरों को बयाबां किए हुए कुछ नामुराद वो हैं कि फिरते हैं कू बकू कुछ नामुराद वो हैं कि फिरते हैं कू बकू दिल को किसी फकीर का दामा किए हुए और बाजार सर था न खरीदार कम नज़र बाजार सर था न खरीदार कम नज़र हम खुद थे अपने आप को अर्जा किए हुए बाजार सर था न खरीदार कम नज़र हम खुद थे अपने आप को अर्जा किए हुए वादा किया था उसने किसी शाम का कभी वादा किया था उसने किसी शाम का कभी हम आज तक हैं घर में चरागा किए हुए वाह वाह वादा किया था उसने किसी शाम का कभी वादा किया था उसने किसी शाम का कभी हम आज तक हैं घर में चरागा किए हुए अब उसके जोर से भी गए हम के जब से हैं अब उसके जोर से भी गए हम के जब से हैं अपने किए पे उसको पशेमां किए हुए अपने किए पे उसको पशेमां किए हुए और कुछ जिद में नासेहों की उसे चाहते रहे कुछ जिद में नासेहों की उसे चाहते रहे कुछ पासदारी दिले नादां किए हुए कुछ नासियों की जिद में उसे चाहते रहे कुछ पासदारी दिले नादां किए हुए ये रद जगह कबूल के आराम से तो हैं ये रद जगह कबूल के आराम से तो हैं रखते थे वरना ख्वाब परेशान किए हुए ये रद जगह कबूल के आराम से तो हैं रखते थे वरना ख्वाब परेशान किए हुए और एक मिसर शायद किसी का है इसलिए मैंने इन्वर्टेड में मुझे याद नहीं हम वो असीर हैं कि जमाने गुजर गए हम वो असीर हैं कि जमाने गुजर गए बंद अपने आप पर दर जिंदा किए हुए और तरके वफा के बाद हवस इख्तियार की तरके वफा के बाद हवस इख्तियार की इस कारोबार में भी है नुकसान किए हुए तरके वफा के बाद हवस इख्तियार की तरके वफा के बाद हवस इख्तियार की इस कारोबार में भी है नुकसान किए हुए जाने फराज मर गए तमन्ना के बावजूद जाने फराज मर गए तमन्ना के बावजूद दिल भूलता नहीं तेरे एहसान किए हुए बहुत अच्छा बहुत अच्छा आई है कज़ा भेस बदल कर मेरे आगे बहुत उधर ही आए अहमद फराज अपना कलाम सुना रहे थे गालिब की शायरी से तो एक ज़माना आशना है लेकिन उनकी नसर भी अपना एक अलग मकाम रखती है तो गालिब की नसर के हवाले से उनके मकातीब में चंद किरदार जो हैं बहुत तकरार से आए हैं उनमें एक उनके ससुराली अजीज़ रिश्तेदार और उनके बहुत ही अजीज़ शागिर्द नवाब अलाउद्दीन खान अलाई भी थे गालिब का एक शेर है उन्हीं के हवाले से कि मुझसे गालिब ये अलाई ने गज़ल लिखवाई मुझसे गालिब ये अलाई ने गज़ल लिखवाई एक बेदाद घरे रंज फजा
और सही। और उनके ख़त का एक बहुत मशहूर जुमला जो आपने अक्सर सुना होगा कि मियाँ मैं तुम्हारा दादा नहीं दिल दादा हूँ। तो ये अब मैं जिस शायर को दावत देने जा रहा हूँ ये जुमला उनके वालिद साहब के बारे में कहा गया और जो पहला शेर था वो उनके दादा के हवाले से था। तशरीफ़ लाते हैं जनाब जमीलुद्दीन आली। ऐसी अच्छी अच्छी गज़लें सुनने के बाद में क्या जी। अच्छा अली जी अगर इजाज़त दीजिए तो एक आली साहब का, चूँकि मैंने सब अहबाब के शेर सुनाए जो उन्होंने गालिब के शेर मुंतखब किए तो ये शेर भी समाज फरमाइए आली साहब का पसंदीदा। कि कोई आगाह नहीं बात ने हम दीगर से, कोई आगाह नहीं बात ने हम दीगर से, है हर एक शख्स जहाँ में वरके ना खांदा। जनाब आली साहब मैं अर्ज करता हूँ, जाड़े में मेरा गला बैठ चुका है इसलिए मैं तहत लफ्ज ही पढ़ूंगा आज पहली बार जिंदगी में। नहीं मैं पढ़ नहीं सकता। ये तो एक गालिब की खिदमत में खराज अकीदत होता है उन्हीं की जमीन में है कि की जो ताखीर तो शर्मिंदे ताखीर भी था। उसका यह है कि कोई की जो हुई ताखीर तो कुछ बाई से ताखीर भी था उनके ही। की जो ताखीर तो शर्मिंदे ताखीर भी था, क्या जताते कि उधर कोई अनागीर भी था। की जो ताखीर तो शर्मिंदे ताखीर भी था, क्या जताते कि उधर कोई अनागीर भी था। उम्र भर तो मते वहशत से निभाही हमने, उम्र भर तो मते वहशत से निभाही हमने, गो हमें रंजे गरा बारिये जंजीर भी था। गो हमें उम्र भर तो मते वहशत से निभाही हमने, गो हमें रंजे गरा बारिये जंजीर भी था। उससे छुटकर जो गुजरनी है वो कैसे गुजरे, उससे छुटकर जो गुजरनी है वो कैसे गुजरे, जो मेरा ख्वाब भी और ख्वाब की ताबीर भी था। उससे छुटकर जो गुजरनी है, उससे छुटकर जो गुजरनी है वो कैसे गुजरे, जो मेरा ख्वाब भी और ख्वाब की ताबीर भी था। है आली भी गजल उसकी गजल पर लिखें, है आली भी गजल उसकी गजल पर लिखें, वो जो गालिब भी था और मोतकदे मीर भी था। बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छे। है आली भी गजल उसकी गजल पर लिखें, वो जो गालिब भी था और मोतकदे मीर भी था। बहुत उम्दा अली साहब, वाह वाह। उसमें शहजाद साहब से याद के बाद दो शेर मेरे बाद मैंने भी कह रखी थी, कभी दो शेर सुनाऊंगा, वैसे लंबी है। कि मिल न सकती कोई तमसील वफा मेरे बाद, मिल न सकती कोई तमसील वफा मेरे बाद, मैं तो खुश हूँ वो मुझे भूल गया मेरे बाद। मिल न सकती कोई तमसील वफा मेरे बाद, मैं तो खुश हूँ वो मुझे भूल गया मेरे बाद। इस्तिलाहात मोहब्बत में सदाकत न रही, इस्तिलाहात मोहब्बत में सदाकत न रही, इस्तिलाहात मोहब्बत में सदाकत न रही, लफ्ज़ मानी हुए रो रो के जुदा मेरे बाद। इस्तिलाहात मोहब्बत में सदाकत न रही, लफ्ज़ मानी हुए रो रो के जुदा मेरे बाद। अब उस गजल के 6-7 शेर हैं जो अलाउद्दीन खान अलाई ने तरह दी थी, अलाउद्दीन खान अलाई ने तरह भेजी थी जिस गजल में उन्होंने कहा ना मुझसे गालिब अलाई ने गजल लिखवाई, तो चूंकि तारीख की मौका है वो पेश करता हूँ। कि तेरी फितरत ही जफा है तो जफा और सही, तेरी फितरत ही जफा है तो जफा और सही, अपना पेशा भी गिला है सो गिला और सही। तेरी फितरत ही जफा है तो जफा और सही, अपना पेशा भी गिला है
सो गिला और सही, यूं भी कुछ कम तो न थे इतनी बहारों के हुजूम। सुभान अल्लाह, क्या मिसरा जी। यूं भी कुछ कम तो न थे इतनी बहारों के हुजूम, इनमें शामिल तेरे दामन की हवा। और सही, बहुत अच्छी। मैं मुसिर भी तेरे इजहारे निदामत पे नहीं, देखो मैं मुसिर भी तेरे इजहारे निदामत पे नहीं, आज से मानिए अंदाजो अदा और सही। मैं मुसिर भी तेरे अंदाजे निदामत पे नहीं, इजहारे निदामत पे नहीं, आज से मानिए अंदाजो अदा और सही। हम इसी रहमत व जहमत के हैं आदि या रब, हम इसी रहमत व जहमत के हैं आदि या रब, जैसी भी है इसी दुनिया की फजा और सही, जैसी भी है इसी दुनिया की फजा। और एक शेर देखिए जरा, इसमें मुश्किलात हैं कुछ, कि तलब दर्द में दिल हद से गुजरता कब था। वाह, तलब दर्द में दिल हद से गुजरता कब था, तुमने पूछा था कि और, इसने कहा और सही, बात अच्छे। तलब दर्द में दिल हद से गुजरता कब था, अच्छी तरह कहा। वाह, तलब दर्द में दिल हद से गुजरता कब था, तुमने पूछा था कि और, इसने कहा और सही। सबके बेगुनही तशने तकमील भी है, सबके बेगुनही तशने तकमील भी है, एक नया फलसफे जुर्मो सजा और सही। सबके बेगुनही तशने तकमील भी है, एक नया फलसफे जुर्मो सजा और सही। अब तो हर शहर में उसके ही कसीदे पढ़िए, वो जो पहले ही खफा है वो खफा और सही। अब तो हर शहर में उसके ही कसीदे पढ़िए, वो जो पहले ही खफा है वो खफा और सही। सदियां कहती हैं कि बस देर है अब करनों की, सदियां कहती हैं कि बस देर है अब करनों की, इस कदर रंज सहा है तो जरा और सही। 100 बरस बाद अलाई ने गजल फिर लिखवाई, 100 बरस बाद अलाई ने गजल फिर लिखवाई, कम हुआ कर्ज तो खूब और बढ़ा और सही। 100 बरस बाद अलाई ने गजल फिर लिखवाई, कम हुआ कर्ज तो खूब और बढ़ा और सही। और ये आखिर में उनका मिसरा है तज़मीन की, इस पर, अब भी आली को किया मने कदम बोस तो खैर, अब भी आली को किया मने कदम बोस तो खैर, एक बेदाद गरे रंज फजा और सही। जनाब जमीलुद्दीन आली का कलाम आपने सुना, और अब इस महफिल सुखन के आखिर में हमारे बुज़ुर्ग शायर मोहतरम ताबिश देलवी, जो कराची से तशरीफ़ लाए हैं, वो कलाम सुनाएंगे। उनका पसंदीदा शेर आपकी नज़र करता हूँ, कि तेरी वफा से क्या हो तलाफ़ी के दहर में, तेरी वफा से क्या हो तलाफ़ी के दहर में, तेरे सिवा भी हम पे बहुत से सितम हुए। जनाब ताबिश देलवी। इजाज़त हज़रत, कि मेरी मता सोज़े गमे दिल नहीं रहा। वाह वाह। मेरी मता सोज़े गमे दिल नहीं रहा, मैं रोज़गारे शौक के काबिल नहीं। वाह। मेरी मता सोज़े गमे दिल नहीं रहा, मैं रोज़गारे शौक के काबिल नहीं रहा। कब से ये सर है दोष पर अपने वबाल दोष, कब से ये सर है दोष पर अपने वबाल दोष, क्या शहर भर में एक भी कातिल नहीं रहा। क्या शहर भर में एक भी कातिल नहीं रहा, तय की शिकस्त दिल से रहे इस्तिराब दिल, तय की शिकस्त दिल से रहे इस्तिराब दिल, ये मरहला भी खैर से मुश्किल नहीं रहा। रखे हैं देखे हैं चश्मे गैर से ऐबो हुनर तमाम, देखे हैं चश्मे गैर से ऐबो हुनर तमाम, खुदा गही से मैं कभी गाफिल नहीं रहा। हासिल मुराद
कोशिश मशकूर से नहीं हासिल मुराद कोशिश मशकूर से नहीं ज़्यादा भी अब वसीले मंजिल नहीं रहा ज़्यादा भी अब वसीले मंजिल नहीं रहा सरगश्ता रूह कैस अभी तक है दश्त में सरगश्ता रूह कैस अभी तक है दश्त में हर चंद वो सवार वो महमिल नहीं रहा हर चंद वो सवार वो महमिल नहीं रहा पहम मिली है इज्जत रुसवाई इश्क में पहम मिली है इज्जत रुसवाई इश्क में किस रोज ये शरफ मुझे हासिल नहीं रहा अब हुस्न को है दीदे मुश्ताक की तलाश ताबिश जब आईना भी अब हुस्न को है दीदे मुश्ताक की तलाश ताबिश जब आईना भी मुकाबिल नहीं रहा यूं तो ये अनफुसो आफाक है मजहर मेरे यूं तो ये अनफुसो आफाक है मजहर मेरे एक दुनिया भी आबाद है अंदर मेरे यूं तो ये मजहर यूं तो ये अनफुसो आफाक है मजहर मेरे एक दुनिया भी आबाद है अंदर मेरे दायरा वार नहीं एक ही मरकज को मुहीत दायरा वार नहीं एक ही मरकज को मुहीत मैं वो प्रकार बदलते रहे महवर मेरे मैं वो प्रकार बदलते रहे महवर मेरे कितने दुख हैं जो रहे तश्नए इजहार अब तक कितने दुख हैं जो रहे तश्नए इजहार अब तक कूजे हर्फ से सिमटे न समंदर मेरे कूजे हर्फ से सिमटे न समंदर मेरे अपने कामत का भी अंदाज़ा हो कुछ तो मुझको अपने कामत का भी अंदाज़ा हो कुछ तो मुझको लेकिन आता ही नहीं कोई बराबर मेरे फिर पढ़िएगा ताबिज़ साहब अपने कामत का भी अंदाज़ा हो कुछ तो मुझको लेकिन आता ही नहीं कोई बराबर मेरे लेकिन आता ही नहीं कोई बराबर मेरे हर कदम पर मेरी पहचान बदल जाती है हर कदम पर मेरी पहचान बदल जाती है जितने रिश्ते हैं मेरे उतने ही पैकर मेरे जितने रिश्ते हैं मेरे उतने ही पैकर मेरे यूं तो ये अनफुसो आफाक है मजहर मेरे एक दुनिया भी आबाद है अंदर बहुत बहुत जनाब ताबिश देलवी के इस कलाम के साथ मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ान गालिब के 200 साल यौम पैदाइश के हवाले से मुनक़द की गई ये महफ़िल शेर व सुखन अपने इख्तिताम को पहुँचती है आपसे इजाज़त लेने से पहले एक शेर गालिब का आपकी नज़र करता हूँ कि गुल गुनचगी में गरकाए दरियाए रंग है गुल गुनचगी में गरकाए दरियाए रंग है ऐ आगही फरेब तमाशा कहाँ नहीं गुल गुनचगी में गरकाए दरियाए रंग है ऐ आगही फरेब तमाशा कहाँ नहीं बहुत शुक्रिया सब खैर खुदा